Clear? Here, nightingale is a bird in the real sense, but the poet has used this bird as a symbol. Symbol of his poetic inspiration and knowledge. Symbol of a bird which is an imaginary bird, not a real bird. Because it means that this bird has nothing to do with this mundane and worldly world. Means this life which we suffer, which has grief and sorrow, is not the life and the world of the nightingale world about which he is talking. Clear? And here in this poem he is talking about the bird nightingale, but in this description of the bird nightingale it talks about so many things which is imaginary and romanticized. Clear? And this poem is a very personal approach, very personal by John Keats. They create a world of imagination away from this real and mundane world. This world is full of sorrow, but the world of imagination is not full of sorrow. And that's why they create their world in poetry is full of kalpana, sinta, lyricism. The quality of their poem is that these can be sung very melodious and rhyme and rhythm. And then myth and allusions. There are stories from the ancient scriptures, myth and allusions, means examples they give of the old time, not the new time. Here, metaphor they use of the ancient time. Then, individual quality, subjectivity and individual quality are the same. Clear? Poetry of man, they used to write the poetry about the human life. Clear? And this is very similar to that, subjectivity, so you need not write this. Clear? Poet of beauty, they were poet of beauty, sensuous poetry. Everywhere they describe the beauty of nature. Hello? ला के दे जाओ, खाली नहीं तो नहीं तो 1:30 पे खाली होना तो आना, अभी खाली हो खाली हो जाओ 1:30 पे, चलो तब आए। Beauty and sensuousness. Sensuousness, we have 5 senses: eye, nose, ear, mouth, tongue, and skin. Their poetry, it seems that they are touching something, they are smelling something, they are seeing something. Every time they have this sensuousness, especially John Keats. He always sensuous because he describes not only the outward or external beauty, but the very internal beauty he feels. And then supernaturalism. Sometimes they go beyond the naturalism nature. Supernatural, the world is full of queen, fairy, ghost, and other extraordinary creatures. And then rural scene. They always describe the scene which is natural and rural, not the urban. Sahari and rural is ग्रामीण जीवन. इसके पहले जो पोएट थे अलेक्जेंडर को, वो शहरी कवि, वो शहर के जीवन दर्शन को ठीक ना? Yes. यस। तो थोड़ा सा पढ़ें तो My heart acts in a drowsy numbness pains my sense as though of hemlock I had drunk, or emptied some dull opiate to the drains. 1 minute past and 80 watts had sunk. It is not through envy of thy happy lot, but being too happy in thy happiness, that thou light winged dryad of the trees in some melodious plot. A word. अभी ये चीज जो मैं बोला हूँ ना, ये बीट और एलिजेंस, अब इसमें देखो हेमलॉक, लीची, ड्राइयार्ड,
वर्ड्स हैव बीन यूज्ड बाय द पोएट। क्लियर? ये जितनी वर्ड हैं तीनों ये मिथिकल वर्ड है। क्या है? मीठा, पुरानी कथाएं हैं, कहानियां हैं, जिसको यूज पोएट ने यहाँ किया है। चलिए सुनिए। पोएट कहता माई हार्ट एक्स, एक्ट मीन्स होता है दर्द, हार्ट अटैक सुनिए, हार्ट अटैक वही हो रहा है। कहता है माई हार्ट एक्स, मेरे दिल में दर्द होता है, एंड ए ड्राउजी नम्बनेस पेन, मैं एक दर्द महसूस करता हूँ जो मुझे सुन्न कर रहा है। ड्राउजी मीन्स नींद ला रहा है। क्या हो रहा है? नींद आ रही है, आधी नींद आ रही है। माई हार्ट एक्स एंड ड्राउजी नम्बनेस पेन, माई सेंस एज दो ऑफ हेमलॉक आई हैव एम्प्टीड, ऐसा लग रहा है कि मैं हेमलॉक पी लिया। हेमलॉक क्या होता है? एक तरह का ऐसा पदार्थ जो नशा करता है और जहरीला भी है। धतूरा नाम सुने? देखी भी हो? वो क्या काम करता है पता है? मर जाते हैं, पीस के पी लेते हैं लोग, मर जाते हैं। बहुत कम मात्रा में किसी नशा में डालते हैं तो नशा पैदा करता है, बहुत खतरनाक नशा होता है। क्लियर? तो हेमलॉक उसी तरह होता है, एक पौधा होता है जो बहुत जहरीला होता है और उसको पीने के बाद नशा भी होता है और डेथ भी हो जाता है। ओ टू ए नाइटिंगेल, यस, माई हार्ट एक्स, मेरा दिल दर्द करने लगता है, एंड ए ड्राउजी नम्बनेस पेन्स, एक तरह का अर्धनिद्रा, हाफ स्लीपनेस का दर्द में महसूस करने लगता है। माई सेंस, मेरे जो सेंस है, सेंसुअस पोएट हमने कहा, सेंस मेरी इंद्रियां, एज दो ऑफ हेमलॉक आई हैड ड्रंक, लगता है कि मैं हेमलॉक पी लिया, मुझे अपनी खबर नहीं है, और एम्प्टीड सम डल ओपिएट टू द ड्रेन्स, या कोई कप में ओपिएट, ओपियम मीन्स क्या होता है? अफीम, या किसी अफीम को, ओपियम को मैं ले लिया हूँ, पूरा डल उसका ड्रेन तक, मतलब नीचे तक का सब पी लिया हूँ, इसलिए मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा। 1 minute passed and लीथी वार्ड्स हैड सunk, या मैं लीथी नदी में डुबकी लगा लिया हूँ, जिसमें डुबकी लगाने के बाद आदमी अपनी पीछे की हर चीज़ भूल जाता है। क्या हो जाता है? अपने जीवन के सभी चीज़ें। बैतरणी का नाम सुने? गांव में लोग कहानी कहते हैं, पंडित जी लोग तो कहते हैं कि जब आप स्वर्ग जाइएगा तो रास्ते में बैतरणी नदी पड़ेगी, तो जब आदमी बैतरणी नदी पार करेगा तो उसको पार करने के लिए गाय चाहिए, तो गाय की पूंछ पकड़ेंगे तभी गाय पार कराएगी बैतरणी। तो गाय दान ले लेते थे पंडित जी लोग। अब रोड पे गाय घूम रही है, कोई गाय नहीं पूछ रहा है। पहले गाय पाने का तरीका था कि हमको एक गाय दान कर दीजिए तो अब बैतरणी पार कर जाएगी। ठीक? अब बैतरणी जब आदमी पार हो जाता था तो इस जन्म की सब बात भूल जाता था, फिर वो दूसरे दुनिया में चला जाता। ऐसी कहानियाँ बनी। ठीक ऐसी ही कहानी विदेशों में भी थी। वहाँ बैतरणी के लिए लीथी नाम था। जो लीथी नदी में पानी में डुबकी लगा लेगा वो अपना सब कुछ भूल जाएगा। तो ये क्या कहता है कि उसके दिल में दर्द उठ रहा है, 3 बातें हो रही हैं, हेमलॉक पी लिया है, ओपिएट पी लिया है, या लीथी में डुबकी लगा लिया है। क्लियर? It is not through envy of thy happy lot, but being too happy in thy happiness.
कहता है कि ये तुम्हारे खुशी की ईर्ष्या नहीं हमको है, मीन्स आई एम नॉट envious ऑफ योर जॉय बट आई एम ऑल्सो पार्ट ऑफ योर जॉय। कहता है कि हे नाइटिंगेल बर्ड, पक्षी, ये ऐसा नहीं कि मैं तुमसे इन्वी कर रहा हूँ, ईर्ष्या कर रहा हूँ तुम्हारी खुशी से, बल्कि मैं भी तुम्हारे खुशी में शामिल होकर खुश हूँ। क्लियर? कहता है दैट दाउ लाइट विंगेड ड्राइयार्ड ऑफ द ट्रीज इन सम मेलोडियस प्लॉट ऑफ बीचन ग्रीन एंड शैडोज नंबरलेस। कहता है कि तुम भी लाइट विंगेड हो, हल्के पंख वाली चिड़िया हो, दैट दाउ मीन्स यू होता है, ड्राइड ऑफ द ट्री, तुम वृक्ष के बीच में हो, एक जीव हो, और मेलोडियस प्लॉट यानी बहुत संगीतमय गीत को तुम उस ग्रीन हरी भरी हरियाली से गा रही हो, जहाँ से तमाम उस गीत के कई तरह की आवाज़ें, नंबरलेस असंख्य आवाज़ें, म्यूजिक मुझे सुनाई दे रही है। सिंगेस्ट ऑफ समर इन फुल थ्रोटेड इज, और समर के दिनों में तुम पूरी ऊंची आवाज़ में, फुल थ्रोट में अपने गीत को गा रही हो। अब देखिए यहाँ, लुक हियर द इमेज। Here the poet talks about a poem. He was sitting in a garden and all of a sudden he listens some melodious voice of a nightingale bird. Clear? There he forgets everything in imagination. Look here the date. अच्छा मिटा दिया गया। John Keats, he was born in 1795 and died in 1821. Very less age he found in his life. He survived up to the 26 years of age only. सिर्फ 26 साल जिया था और उसी में दुनिया का सबसे बड़ा कवि बन गया। तो क्यों वो जिया था कम? उसके खानदान में, घर में टीबी की बीमारी थी, ट्यूबरक्लोसिस। क्लियर? तो उसके बाप उसी में मर गए जब ये 8-9 साल का था, माँ मर गई जब 12-13 साल का था, इसका एक भाई इसकी गोद में मरा जब वो 14 साल का था, ये 18-19 का साल का था, और ये खुद डॉक्टरी पढ़ रहा था। जब इसकी तबीयत खराब हुई तो ये इंग्लैंड छोड़ के इटली चला गया एक अपने दोस्त के यहाँ, की मौसम बदले तो शायद उसको टीबी की बीमारी थी, और लास्ट में जान गया कि जान नहीं बचेगी, तो वहीं रह रहा था और ये कविता लिख रहा था, और वहीं उसकी लास्ट में डेथ हो जाती है। क्लियर? तो अभी डेथ नहीं हुई है, पोइम लिख रहा है, अभी ये 24 साल का है। ठीक? 2 साल अभी इसकी उम्र बची है, तब ये लिख रहा है जब ये गीत, लेकिन जान रहा था कि इसको ज़्यादा लंबा नहीं चलना है। तब वही कहता है, ओ फॉर ए ड्रॉट ऑफ विंटेज। कहता है मेरा मन कर रहा है विंटेज, विंटेज मीन्स वाइन मेड ऑफ फ्रॉम ग्रेप्स, अंगूर से बनी हुई शराब। कहता है मेरा मन कर रहा है कि एक ड्राफ्ट, एक कप वाइन मिले जो विंटेज जिसको, दैट हैव बीन कूल्ड ए लॉन्ग एज इन द डीप डेल्फ। कहता है वो शराब ऐसी होनी चाहिए जिसको जमीन में ढक के गाड़ दिया गया हो बनाने के बाद, और बहुत दिन बाद उसको निकाला जाए तो एकदम ठंडा और बहुत पुरानी सी वो शराब हो। मेरा मन कर रहा है वो। फिर कहता है टेस्टिंग ऑफ फ्लोरा एंड द कंट्री ग्रीन, उसका टेस्ट ऐसा आना चाहिए जैसे उसमें फूल हो, फूलों का सुगंध। फ्लोरा मीन्स फ्लोरल, वनस्पति की दुनिया। फिर कहता है एंड द कंट्री ग्रीन, और गांव का, देहात का जो हरियाली है वो खुशबू उसमें है। डांस एंड प्रोवेंकल सॉन्ग एंड सनबर्न्ट मर्थ। कहता है कि उस समय वो डांस हो और एक देसी गीत हो और सूर्य की रोशनी में खूब सुंदर प्रकाश हो, ठंड के बाद वो लोग उसमें डांस करें, आनंद करें, मर्थ यानी खुश हो। ओ फॉर ए बीकर फुल ऑफ द वार्म साउथ। कहता है विंटेज नहीं मिले तो कम से कम साउथ कंट्री की कोई एक बीकर, एक कप से बड़ा होता है बिग कप, उसमें ही हमको मिले ड्रिंक। फुल ऑफ द ट्रू एंड ब्लसफुल हिपोक्रेन। हिपोक्रेन
एक जानवर होता है जो पानी में जब झांकता है तो उसके आंख बुलबुले जैसे दिखते हैं, ठीक। तो ये कहता है कि उस जो वाइन मिले उसमें वो ब्लस करती हुई उसके बुलबुले जो हैं वो उसमें बबल्स दिखाई दे हिप्पोक्रेन की तरह, विद बीडेड बबल्स ब्लिंकिंग एट द ब्रीम। उस किनारे पर वो बीडेड वो बबल्स जो हैं वो फूट रहे हैं, वो दिख रहे हैं। फिर कहता है एंड पर्पल स्टेन माउथ, और माउथ जो हो उसको लेने के बाद पर्पल कलर हो जाए, मतलब वो बैगनी कलर का हो जाए। दैट आई माई ड्रिंक एंड लीव द वर्ल्ड अनसीन। कहता है मुझे ये चीज़ें मिल जाती तो मैं ड्रिंक करता और ये दुनिया छोड़ देता, मैं दूसरी दुनिया में चल जाता। देखिए, फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक नेचर की बात कर रहा है, दूसरी कैरेक्टर सब्जेक्टिविटी आई अपनी बात कर रहा है, तीसरी कहता है कि मैं वो सब पा जाता तो इस दुनिया छोड़ के दूसरी दुनिया इमेजिनरी वर्ल्ड में चला जाता। अब कल्पना में जाने का रहा है, क्लियर? सब इसी में मीथ आपको इतने मिले हैं, हेमलॉक, लीथी, ड्रायड और हिप्पोक्रेन वगैरह सब मीथ ही हैं पुराने जमाने के, सब उसमें वो बोल रहा है। कहता है मैं इस दुनिया में से निकल जाना चाहता हूँ, चला जाना चाहता हूँ, इस दुनिया से मैं दिखना नहीं चाहता। And with thee fade away into the forest dim. With thee means with you, O bird. With you I want to go away in the forest dim. घने जंगल में तुम्हारे साथ चले जाना चाहता हूँ, कल्पना में। Fade far away, dissolve and quite forget what thou among the leaves hast never known. कहता है मैं कहीं तुम्हारे साथ लुप्त हो जाना चाहता हूँ, खो जाना चाहता हूँ और सब कुछ भूल जाना चाहता हूँ जो तुम्हारी दुनिया में लोग नहीं जानते हैं। तुम्हारी दुनिया में ये चीज़ें नहीं हैं, ये मेरी दुनिया की चीज़ें हैं, मैं इसको भूल जाना चाहता हूँ। कहता है वियरीनेस, यहाँ थकान है, जीवन बोझ सा है। द फीवर, लोग बीमार से बीमार, बुखार है। एंड द फ्रेट, सब लोग परेशान। Here where men sit and hear each other grow. इस दुनिया में, हमारी दुनिया में लोग एक बैठते हैं तो एक दूसरे की दुख की ही बात करते हैं और सुनते हैं। Where policy shakes a few. यहाँ कुछ लोगों को पॉलिसी रोग यानी लकवा मार दिया है। लास्ट ग्रे हेयर्स, कुछ लोगों के बाल लास्ट बचे हैं, ग्रे हेयर्स, बूढ़े होके मर रहे हैं। Where youth grows pale. जहाँ यंग लड़के हैं ग्रो कर रहे हैं वो पीले पड़ जा रहे हैं, यानी शरीर मुरझा जा रही है, बीमार हो जा रही है। एंड स्पेक्टर थीन एंड डाइज, फिर एकदम भूत की तरह दुबले पतले, स्पेक्टर यानी वो सुपर नेचुरल में भूत की तरह पतले हो जा रहे हैं, फिर मर जा रहे हैं। यही तो यहाँ की जिंदगी, वो भी बीमार था बस। फिर कहता है वेयर बट टू थिंक इज टू बी फुल ऑफ सर। यहाँ इस दुनिया में, हमारे दुनिया में सिर्फ सोचना ही दुख से भरा है, किसी विषय में सिर्फ सोच लेना दुख कर देता है। एंड लीडन आई डिस्पेयर्स, कहता और हमारी आंखें लीडन आईज है, यानी बोझ से भरी हुई पलकें हैं। एंड वेयर ब्यूटी कैन नॉट कीप हर लस्टरस आईज, यहाँ ब्यूटी जो सुंदरता है वो अपनी लश्चरस सुंदर आँखों को हमेशा नहीं बनाए रख सकती है, बहुत जल्दी सुंदरता मुरझा रही है। और न्यू लव पाइन एट देम बियॉन्ड टुमारो, और एक नया प्रेम तुरंत परेशान हो जाता है, एस्पायर करने लगता है, पाना चाहता है बियॉन्ड टुमारो, कल के भी परे वो अलग चीज़ें देखना चाहता है, सुंदरता का वो है नहीं। अवे अवे फॉर आई विल फ्लाई टू दी, कहता है नाइटिंगेल दूर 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 उड़ना जा रही हो, चाह रही हो, लेकिन मैं भी उड़ के तुम्हारे पास आ रहा हूँ। नो चैरियोटेड बाई बैकस एंड हिज पार्ट्स, बैकस मीन्स होता है शराब का देवता, गॉड ऑफ वाइन। यहाँ पे मैं लिखा नहीं हूँ, मान लीजिएगा, क्लियर, मिथ की बात कर रहा हूँ, मिथ पर है कि मैं जाना चाहता हूँ, नॉट चैरियोटेड बाई बैकस, कहता है मैं तुम्हारे साथ ये जो शराब का देवता है
जिसको लियोपार्ड्स तेंदुए खींचते हैं उसके रथ को, मैं उससे नहीं जाना चाहता हूँ। दो बट ऑन द व्यूलेस विंग्स ऑफ पोइजी, मैं कहाँ जाना चाहता हूँ, कैसे तुम्हारे पास व्यूलेस विंग्स ऑफ पोइजी माने इमेजिनेशन, मैं आंखों से न दिखने वाले पंख जो पोइट्री के हैं उससे जाना चाहता हूँ, यानी कल्पना से जाना चाहता हूँ तुम्हारी दुनिया। फिर कहता है दो द डल ब्रेन परप्लेक्सेस एंड रिटार्ड्स, यद्यपि कि जो मेरा ये डल ब्रेन है ये मेरे इस विचार को आश्चर्यचकित करता है और कमजोर करता है। ऑलरेडी विद दी, चला गया कल्पना में, नाइटिंगेल के यहाँ चला गया, कहता ऑलरेडी विद दी, मैं तो तुम्हारे साथ हूँ। टेंडर इज द नाइट, रात बड़ी कोमल है, तुम्हारे साथ गया हूँ, कहता है कि रात बड़ी कोमल है, टेंडर इज द नाइट एंड हैप्पीली द क्वीन मून इज ऑन हर थ्रोन, और लग रहा है कि ये जो रानी चांद है ये अपने सिंहासन पे बैठी हुई। अब मजेदार चीज सुनिए, चंद्रमा हिंदी में पुल्लिंग है, इस्लाम में भी पुल्लिंग है, ईसाई में अंग्रेजी में स्त्रीलिंग है, ठीक ना, मून स्त्रीलिंग है वहाँ। तो कहता है कि लगता है ये जो चांद रानी की तरफ अपने सिंहासन पे बैठी हुई है। एंड द क्वीन मून इज ऑन हर थ्रोन क्लस्टर्ड अराउंड ऑल बाल, क्लस्टर्ड अराउंड बाई ऑल हर स्टेरी फेस, और अगल बगल में उसके तमाम छोटे छोटे सितारे भी छोटी परियों के समान उसके अगल बगल। बट हियर देयर इज नो लाइट, कहता है लेकिन यहाँ तो लाइट ही नहीं, अंधेरा है। Say what from heaven is with the breeze blown through wondrous glooms and windy mossy ways, कहता है जो लाइट थोड़ी सी आ रही है वो आसमान से आ रही है, पत्तियों के बीच से निकल रही है, पत्तियां घिरी हुई, उसी में जो घूमती हुई प्रकाश थोड़ी सी आ रहा है, विंडिंग हवा की पत्ती हिलने से थोड़ा थोड़ा, बस वही तो है। कहता आई कैन नॉट सी व्हाट फ्लावर्स आर एट माई फीट, मैं ये भी नहीं देख पा रहा हूँ कि कौन कौन से फूल मेरे पैर के नीचे हैं। Nor what oft incense hangs upon the boughs, मैं ये भी नहीं महसूस कर पा रहा हूँ कि डालियों में कौन कौन से फूल झूल रहे हों और उनको मैं महक नहीं ले पा रहा। बट इन बाउंड डार्कनेस, लेकिन इस खूब अंधेरे में, गैस ईट स्वीट, लेकिन सभी स्वीट यानी मधुर को महसूस कर सकता हूँ। वेयर विद द सीजनेबल मंथ इंडोर्स, जिस को सीजनेबल मंथ देता है जिन फूलों पत्तियों को, सबको मैं महसूस कर सकता हूँ। देखिए सेंसुअस पोएट है ना, महसूस कर सकता है, सेंस करता है। द ग्रास, द थिकेट एंड द फ्रूट ट्री वाइट, कहता है नीचे घास है, थिकेट मीन्स बहुत छोटी चिड़िया है, गौरैया की तरह एकदम छोटी छोटी, कहता है वो भी चिड़िया है। एंड फ्रूट ट्री वाइट, और जंगली फल के पौधे, वाइट हॉथर्न, कहता है मेरे पैर के नीचे सफेद हॉथर्न फूल है। एंड द पास्टोरल एग्लेंटाइन, और चरागाहों में मिलने वाले एग्लेंटाइन फूल भी। फास्ट फेडिंग वायलेट्स कवर्ड अप विथ लिप्स, बहुत जल्दी मुरझाने वाले वायलेट्स के फूल भी हैं। ये सब मैं महसूस कर रहा हूँ। सेंसुअस पोएट देखिए, फिर कहता है एंड मिड मेज इल्डेस चाइल्ड, मध्य में मई के जो सबसे पहले फूल जो खिलता है वो भी है। एंड कमिंग मस्करोज, मस्करोज भी, फूल ऑफ डीवी वाइन, ओस की तरह बूंदे उस पर पड़ी हुई, लग रहा है कि ओस के शराब। द मरमरस हंट ऑफ फ्लाइज ऑन समर यूज, गर्मियों की शाम में जिसके ऊपर फ्लाइज तमाम मधुमक्खियां उड़ती रहती हैं, वो भी फूले। कहता है ना आई कैन नॉट सी, देख नहीं पा रहा हूँ, महसूस कर पा रहा हूँ, और सब बता रहा है। सेंसुअस पोएट, सब क्वालिटी आ रही है ना ऊपर से। Yes. फिर कहता डार्कलिंग आई लिसन, कहता हे अंधेरा में तुम्हें सुन रहा हूँ। एंड फॉर मेनी टाइम आई हैव बीन हाफ इन लव विथ हिज फुल डेथ,
कहता है मैं बहुत बार अपनी जिंदगी में सोचा कि मेरी मौत उसी क्षण आ जाए, मतलब उसको पता था मरना। कहता है कि आई हैव बीन हाफ इन लव विथ ईच फुल डेथ, आराम से मौत आए, मैं इस चीज को प्रेम करता था। मैं बहुत बार इस पे सोचा। कॉल्ड हिम सॉफ्ट नेम्स इन मेनी म्यूज राइम, मैंने उस मौत को अपनी कविताओं में बहुत म्यूज राइम्स में सुंदर सुंदर नामों से पुकारा है। मौत को मैंने बड़े अच्छे अच्छे नाम से बुलाया। टू टेक इन टू द एयर माई क्वाइट ब्रीथ, और मैंने उसे हमेशा कहा है कि मेरी सांस को हवाओं में ले जाओ, लेकिन धीरे से ले जाओ। नाउ मोर देन एवर सीम्स इट रीच टू डाई, कहता है कि तुम्हारे गीत सुनते हुए नाइटिंगेल बहुत अच्छा होगा कि जब मौत आ जाए। रीच टू डाई, बड़ा रिच हो। टू सीज अपॉन द मिडनाइट विथ नो पेन, आधी रात को कब धीरे से चुप हो जाए उसकी सांस, कोई दर्द न। While thou art pouring forth thy soul abroad in such an ecstasy, और उस समय मृत्यु हो जब तुम अपने खूब सुंदर गीत फुल थ्रोट में गा रही हो, और कभी कहता है मैं सुन रहा हूँ, उसी समय मौत हो जाती है। Still wouldst thou sing and I have ears in vain, to thy high requiem become a sword, कहता है तुम्हारे अभी भी तुम गाती रहो और मैं सुनता रहूं, मेरे इन कान की क्या जरूरत है, तो व्यर्थ है। तुम्हारे जो सबसे हाई रिक्वायम है, तुम्हारे जो बहुत उच्च टोन के गीत हैं, वो बिकम ए सॉन्ग, मेरे लिए एक सुंदर गीत बन जाए हमेशा के लिए। अब कहता है दाउ वास्ट नॉट बर्न फॉर डेथ इमॉर्टल वर्ड, कहता है कि तुम एक इमॉर्टल वर्ड, अमर पक्षी, तुम मरने के लिए तुम नहीं पैदा हुई। नो हंग्री जनरेशन स्ट्रीट दी डाउन, कोई भी भूखी पीढ़ी तुमको नीचे नहीं ला पाएगी, तुम हमेशा वहीं रहो। द वॉइस आई हियर दिस पासिंग नाइट वॉज हर्ड इन एंशिएंट डेज बाय एम्परर एंड क्लाउन, जो आवाज़ मैं आज सुन रहा हूँ, यही आवाज़ पुराने जमाने में एम्परर मीन्स सम्राट, क्लाउन मीन्स बड़े बड़े ज्ञानी और हंसाने वाले लोग सुनते थे। Perhaps the same song that found a path through the sad heart of Ruth, कहता शायद यही गीत रहा होगा जो रूथ के सैड हृदय में, जब वो अकेले जंगल वन में खो गई थी, तो यही गीत आया होगा उसके मन में, और वो उसको सुनते हुए उसमें संतोष करके रास्ता खोजती रही। रूथ एक लड़की थी। When seek for home, जब वो घर जाना चाह रही थी, she stood in tears amid the alien corn, और तब वो कॉर्न की फसल में अकेले चुपचाप खड़ी थी। The same that of times had changed magic casements, कहता है सेम यही गीत प्रायर मैजिक कैसमेंट्स, जादुई घरों को भी, पुराने जमाने में जादू के महल में कैद हो जाती थे राजकुमारियाँ, कहता है शायद उसमें भी यही गीत आवाज़ जाती रही होगी। ओपनिंग ऑन द फोम, और वो आवाज़ समुद्र के फोम यानी गाज पे भी उड़ती रही होगी। ऑफ पेरिलस सीज, खतरनाक समुद्रों पे, इन फेरी लैंड फॉरलोर, कहता और यही आवाज़ परियों के देश तक जाती रही होगी अकेले। फॉरलोन मीन्स अकेले, जब कहता अकेले तो कहता फॉरलोन, अकेला। द वेरी वर्ड इज लाइक ए बेल टू टॉल मी बैक फ्रॉम दी टू माई सोल सेल्फ, कहता ज्यों मैं कहा अकेला, तब तक मैं तो आ गया, अपनी दुनिया में आ गया। ये तो घंटी की तरह बजा और मैं तुम्हारी कल्पना की दुनिया से अपनी जिंदगी में आ गया, दुख वाली में फिर आ गया। कहता एडियू, कहता है अलविदा। एडियू पुरानी इंग्लिश है फेयरवेल के लिए। एडियू, एडियू मीन्स अलविदा, अलविदा। द फैंसी कैनॉट चीट सो वेल एज सी इज फेम टू डू डिसीविंग। कहता है कि ये कल्पना जो हमारी फैंसी है, ये हमें धोखा नहीं दे सकती। जैसा कि लोग कहते हैं कि ये परियों की तरह है, कि परी आती है, आदमी को सपने दिखाती है और फिर चली जाती है। कल्पना ऐसा नहीं, ऐसी चीज नहीं करती। एडियू, एडियू दाई प्लेंटिव एंथेम फेड्स, कहता अलविदा, अलविदा, तुम्हारे जो ये सुंदर से एंथेम यानी गीत थे,
ये अब फेड हो रहे हैं, कम सुनाई दे रहे हैं। पास द नियर मीडोज, ये नज़दीक चरागाह तक सुनाई दे रहे हैं, जा रहे हैं। ओवर द स्टील स्ट्रीम, कह रहा नहीं नहीं ये जा रहे हैं, शांत धाराओं के ऊपर से गुजर रहे हैं। अब द हिल साइड, नहीं ये अभी ऊपर पहाड़ियों पे जा रहे हैं। एंड नाउ इट इज बरी डीप, अब तो ये बरी हो गए, यानी दब गए, खत्म हो गए, सुनाई नहीं दे रहे। इन द नेक्स्ट विलेज ग्लेड्स, करा दूसरे गांव की हरियाली में कहीं, वाज इट ए विजन, क्या मैं सपना देख रहा था, और वेकिंग ड्रीम, या जागकर ही सपना देख रहा हूँ। फ्लेड इज दैट म्यूजिक, वो म्यूजिक कहाँ गई जो चली गई मेरे यहाँ से। डू आई अवेक और स्लीप, मैं जाग रहा हूँ कि सो रहा हूँ।